एक नारियल के पेड़ पर एक कबूतर ने सुंदर घोंसला बनाया। कुछ दिनों बाद उसमें अंडे दिए और प्यारे बच्चे निकले। कबूतर माँ उन्हें दाना खिलाती, नारियल पानी पिलाती और प्यार से सुलाती। सभी बहुत खुश थे। एक दिन एक बड़ा काला सांप पेड़ पर चढ़ने लगा। डर से कबूतर माँ जोर जोर से चिल्लाने लगी। उसकी आवाज सुनकर कई पक्षी आ गए और मिलकर सांप को डराने लगे। तभी एक बहादुर बाज आसमान से आया और सांप पर झपट पड़ा। सांप डर कर भाग गया। कबूतर माँ ने बच्चों को गले लगाकर सभी का धन्यवाद किया।